Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today I am going to talk about cough and what are the different types of cough. First of all, what is the definition of cough? So cough is the defensive reflexive mechanism of body. जब भी हमारे वेंट पाइप में कोई भी फॉरेन पार्टिकल या फूड पार्टिकल एंटर करता है तो वो हमारे कफ रिसेप्टर्स को जो वेंट पाइप में प्रेजेंट होते हैं उनको एक्टिवेट कर देता है और जो है कफ के ज़रिए जो भी फॉरेन पार्टिकल होता है वो माउथ से सिक्रीट आउट हो जाता है। इसके अलावा डिफरेंट डिजीज़ कंडीशंस में कफ एज अ सिम्टम हमें नज़र आती है। कभी जो है वो डिजीज़ कंडीशंस में क्या होता है कि इन्फेक्शन की वजह से म्यूकस प्रोडक्शन जो है वो एक्सेस हो जाती है वेंट पाइप में। तो एक्सेस म्यूकस प्रोडक्शन की वजह से जो कफ रिसेप्टर्स होते हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं और कफ जो है वो डेवलप होती है। दूसरे केस में जो है वो इन्फेक्शंस में म्यूकस की प्रोडक्शन नहीं होती, बल्कि क्या होता है कि जो कफ रिसेप्टर्स की सेंसिटिविटी है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है और हाइपर एक्टिवेशन ऑफ कफ रिसेप्टर्स की वजह से जो है वो कफ पेशेंट को होती है। नाउ टाइप्स ऑफ कफ की बात करें तो इसको क्लासिफाई किया जाता है ऑन द बेसिस ऑफ म्यूकस प्रोडक्शन एंड ऑन द बेसिस ऑफ टाइम। ऑन द बेसिस ऑफ म्यूकस प्रोडक्शन की बात करें तो कफ इज़ ऑफ टू टाइप्स, ड्राई एंड प्रोडक्टिव। ड्राई कफ बेसिकली जिस कफ में म्यूकस जो है वो सिक्रीट आउट नहीं होता माउथ से, तो उसे हम ड्राई या फिर नॉन प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। एंड द सेकंड टाइप इज़ प्रोडक्टिव, जिसमें अगर किसी इन्फेक्शन या कंडीशन के अंदर बहुत ज़्यादा एक्सेस म्यूकस प्रोडक्शन हो गई है तो कफ के ज़रिए जो है वो म्यूकस माउथ से सिक्रीट आउट होता है और इसी वजह से इस कफ को हम कहते हैं प्रोडक्टिव या फिर वेट कफ। नाउ अगर प्रोडक्टिव कफ में जो है वो फलगम प्रोडक्शन जो है वो 30 ml या उससे ज़्यादा है, विच इज़ बेसिकली इक्विवेलेंट टू 2 tablespoons और मोर इन 24 आवर्स, तो उस जो है कफ को हम कहेंगे कि दिस इज़ द प्रोडक्टिव कफ। नाउ व्हाट आर द डिफरेंट कॉजेज ऑफ ड्राई कफ एंड प्रोडक्टिव कफ? कॉजेज ऑफ ड्राई कफ आर pharyngitis, laryngitis and could be some drugs like ACE inhibitors। इन इन्फेक्शंस में जो है वो ड्राई कफ जो है वो नॉर्मली होती है। अब कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं जिसमें शुरू में जो है वो ड्राई कफ होती है और लेटर इट विल बी प्रोडक्टिव, फॉर एग्जांपल ट्रैकाइटिस, नमूनिया, टीबी एंड लंग एब्सीज। नाउ व्हाट आर द कॉजेज ऑफ प्रोडक्टिव कफ? तो जो प्रोडक्टिव कफ होती है उसके कॉजेज जो है नॉर्मली क्रॉनिक कंडीशंस की वजह से होते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल कोई ऐसी कंडीशन है, कोई ऐसी डिजीज़ है जो पेशेंट को लॉन्गर टर्म से जो है वो प्रेजेंट है और वो क्रॉनिक डिजीज़ हैं, तो उसके अंदर क्या होता है कि म्यूकस प्रोडक्शन जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो वेंट पाइप में एक्सेस हो चुकी होती है, तो इस वजह से जो कफ होती है वो प्रोडक्टिव हो जाती है। अब अगर हम बात करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ टाइम की, तो एक्यूट, क्रॉनिक और इसके अलावा एक कैटेगरी आती है सब एक्यूट की। एक्यूट कफ जो है वो मैक्सिमम 3 वीक्स तक रहती है। ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस की वजह से होती है और ये यूजुअली सेल्फ लिमिटिंग होती है और जैसे ही इन्फेक्शन सही होता है तो ये कफ भी जो है वो सबसाइड हो जाती है। सेकेंड इज सब एक्यूट, 3 से 8 हफ्तों के दरमियान जो है ये कफ रहती है, इतना इसका टाइम ड्यूरेशन होता है 3 से 8 हफ्ते का। ये जो है वो लॉन्गर टर्म इन्फेक्शंस की वजह से होती है। अगर कोई इन्फेक्शन प्रोलॉन्ग टर्म तक है, फॉर एग्जांपल नमूनिया या टीबी, तो उसमें क्या होता है कि इन्फेक्शन के प्रोलॉन्ग हो जाने की वजह से विंड पाइप में एक्सेस म्यूकस प्रोडक्शन हो गई है। एक्सेस म्यूकस प्रोडक्शन के रिजल्टेंट में जो है वो कफ पहले जो है ड्राई होती है, इसके बाद प्रोडक्टिव हो जाती है, जैसा हमने यहाँ पर देखा था। तो इसको हम काउंट करते हैं इन सब एक्यूट कफ। क्रॉनिक कफ जो है वो 8 हफ्तों से ज़्यादा अगर खांसी रहती है तो उसे हम कहते हैं कि दिस इज़ क्रॉनिक कफ। नाउ व्हाट आर द ड्रग्स used to treat cough? There are basically 2 types of drug, expectorants, mucolytics and mucokinetics and antitussives। एक्सपेक्टोरेंट्स की जो है वो 2 टाइप होती है, म्यूकोलाइटिक्स एंड म्यूकोकाइनेटिक्स। एक्सपेक्टोरेंट्स जो है वो बेसिकली हम प्रोडक्टिव कफ के लिए यूज़ कर रहे होते हैं क्योंकि इसमें जो है वो हम म्यूकस को सिक्रीट आउट करवा रहे होते हैं फ्रॉम माउथ। अब एक्सपेक्टोरेंट्स की 2 टाइप्स होती हैं, म्यूकोलाइटिक्स एंड म्यूकोकाइनेटिक्स। म्यूकोलाइटिक्स में क्या होता है, लाइटिक्स मींस ब्रेक डाउन, तो इसमें म्यूकोलाइटिक्स ड्रग्स क्या करती हैं कि म्यूकस को जो है वो छोटे छोटे पार्टिकल्स के अंदर ब्रेक डाउन करती हैं और उसके बाद जो है वो माउथ से सिक्रीट आउट करवा देती हैं। म्यूकोकाइनेटिक्स में क्या होगा, काइनेटिक्स मींस मूवमेंट, तो म्यूकोकाइनेटिक्स जो है वो म्यूकस को मूव करवा के जो है माउथ से सिक्रीट आउट करवा देती हैं। इनकी एग्जांपल्स में आती है सोडियम सिट्रेट, पोटेशियम सिट्रेट एंड गुआफेनेसिन। एंटीटसिव जो है ये बेसिकली हम यूज़ करते हैं फॉर ड्राई कफ। इन दोनों के यूज़ में नॉर्मली एक कन्फ्यूजन ये हो जाती है कि ड्राई कफ में कौन सी यूज़ होगी और वेट कफ में कौन सी यूज़ होगी।
तो एक्सपेक्टोरेंट्स जो है वो बेसिकली म्यूकस को सिक्रीट आउट करवा रहे हैं, तो इससे हम याद कर सकते हैं कि ये जो है वो हम सिर्फ और सिर्फ वेट कफ या प्रोडक्टिव कफ में यूज़ करेंगे, क्योंकि प्रोडक्टिव कफ के अंदर ही जो है वो म्यूकस की प्रोडक्शन है, जबकि ड्राई कफ के अंदर कोई म्यूकस की प्रोडक्शन नहीं है, जबकि हाइपर एक्टिवेशन ऑफ कफ रिसेप्टर्स की वजह से ये कफ हो रही है। तो इसको ट्रीट करने के लिए एक्सपेक्टोरेंट्स देने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि कफ रिसेप्टर्स की हाइपर एक्टिवेशन जो है वो उसको हमें रोकना है बेसिकली। तो एंटीटर्सिव जो है वो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, ये बेसिकली कफ रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देंगी, जिसकी वजह से कफ जो है वो सप्रेस हो जाएगी। इसकी एग्जाम्पल में आती है डेक्स्ट्रोमीथोरफान। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।